क्या आप स्नोर करते हो? क्या आप किसी के खर्राटों का मजाक उड़ाते हो? स्नोरिंग एक बहुत ही कॉमन हैबिट है जिसे हम इग्नोर करते हैं, पर रेगुलर स्नोरिंग एक वार्निंग साइन हो सकता है। एक ऐसी क्रिटिकल कंडीशन हो सकती है जिसे कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया, एक ऐसी बीमारी जो आपकी बॉडी के लिए साइलेंट किलर की तरह काम कर रही है। इंडिया में लगभग 15 से 20% लोगों को है ये, बट सिर्फ और सिर्फ 5% लोग ही अवेयर हैं। वो ऐसे इग्नोर के कारण हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज, स्ट्रोक, डायबिटीज जैसी क्रिटिकल बीमारियां हो सकती है। इंट्रोड्यूसिंग रेस्पिकार्ड, अ लीडिंग रेस्पिरेटरी एंड हेल्थ केयर स्टार्टअप जो कि स्लीप अपने से रिलेटेड हर इश्यू को कैटर करता है। एट रेस्पिकार्ड इनका की फोकस है टू प्रोवाइडिंग रेस्पिरेटरी एंड क्रिटिकल केयर प्रोडक्ट्स जो कि आपके स्पेसिफिक नीड्स को मीट करते हैं। हम CPAP मशीन प्रोवाइड करते हैं जो कि स्लीप अपने के लिए होता है, यह BiPAP डिवाइस जो कि COPD पेशेंट की रेस्पिरेटरी हेल्थ को इन्हेंस करने में सपोर्ट करता है। ऑक्सीजन कंसनट्रेटर जो कि इंश्योर करता है आपकी स्टेडी ऑक्सीजन सप्लाई को, एंड रेस्पिकार्ड ये सब कवर करता है। स्लीप स्टडी करवा के आप पता कर सकते हो कि इशू है या नहीं। Click and visit respicard.com and explore their wide range of respiratory and healthcare products because Respicard is your trusted partner in respiratory and healthcare journey.